हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं रबीना नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। कद्र करना तुम मेरी जान, कद्र करना तुम मेरी। हम हर लड़के पर मरने वाली लड़की नहीं हूँ। थोड़ा गुस्सा कर लेती हूँ मेरी जान, थोड़ा गुस्सा कर लेती हूँ मेरी जान, पर जान दिल की बुरी नहीं हूँ, पर जान दिल की बुरी नहीं हूँ।